अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज आपको ना गीज़र सही करना सिखाएंगे। अपने घर आप गीज़र सही कर सकते हैं बिल्कुल थोड़े से पैसे में। जो प्लम्बर को बुलाते हैं लेके जाते हैं 1000 दो हज़ार 4 लेते हैं और उनको जो कहते हैं वो फलानी ये फलानी। आज आपको बिल्कुल सिंपल तरीके से बताऊंगा आप गीज़र कैसे ठीक कर सकते हैं। सबसे पहले तो आपने चेक कर लेने हैं ये सेलों वाली डब्बी चेक कर लेनी है। इसमें जंग तो नहीं लगा, जैसे ये जंग लगा होगा तो ऐसे इसे आपने साफ़ कर लेना, नहीं तो आपने नई डाल लेनी है। नई सेलों की डब्बी तकरीबन 100 रुपये की हर दुकानदार से मिल जाएगी। जो सेंट्री वाली दुकान है उधर से मिल जाएगी, बिजली वाली दुकान से मिल जाएगी। अगर उसके बाद आपने चेक करना है इसका सेंसर, ये इसका सेंसर होता है ये वाला, ये इसका सेंसर होता है। कईयों पे पेच वाला लगा होता है, ये कईयों पे ये वाला लगा होता है। और उसके बाद आपने इधर ये स्पार्किंग करती होती है। स्पार्किंग कैसे करते हैं अभी मैं आपको करके दिखाऊंगा। इसके अंदर ना गोली होती है, जो इसके अंदर एक गोली होती है इसके अंदर, और वो अगर काम ना करे तो ये देखे गोली इसके अंदर ना जो गोली होती है, ये मैं दिखाता हूँ आपको। ये देखें वो सामने ना गोली नज़र आ रही है। ये जब जाके लगती है ना इसको सेंसर पे तो ऐसे वाइब्रेट करता है। ये देखें मैं आपको दिखाता हूँ। इधर आप पेचकस लगाएंगे, पेचकस लगाने के बाद ये टिक टिक करता है। ये देखें जब मैंने इसको सेंसर लगाऊंगा, इस पे पेचकस लगाऊंगा तो ये ऑन हो जाएगा। ये देखें अब टिक टिक कर रहे हैं, ये देखें करंट आ रहा है। और उसके बाद आपका गीज़र बिल्कुल ओके है। अगर आपकी चूल्हों पे आग ना लगती हो, ये कोयल का मसला होता है, कोयल के लिए टिक करती है, जैसे आप चलाएंगे तो टिक की आवाज़ आएगी। बस इतना सा काम होता है। और आपसे जो लोग 1500 2000 4000 तक चार्ज कर लेते हैं, बस इतना सा गीज़र का काम है। सबसे पहले आपने सेल चेक कर लेना है, उसकी डब्बी चेक कर लेनी है और उसके बाद आपने इसे फिट कर देना है। अब मैं आपको फिट करके उधर दिखाऊंगा कैसे आप ये गीज़र चलाते हैं और फिट करने का तरीका भी बताऊंगा।